गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज आप लोग एक नए वीडियो में लेकर आए हैं। एक कस्टमर का कंप्लेंट था, आवाज़ कर रहा था एसी में और ठंडा नहीं कर रहा था। तो देखिए, इसमें दो ही चीज़ होता है। आवाज़ करने का कारण होता है कि फ़िल्टर जो होता है वो चॉक हो जाता है। देखिए, यहाँ से आपको साइड से खोलना है और खोलने के बाद जो है सो दोनों साइड से आपको खोल लेना है पहले, और खोल के जो है सो उसको उठाइएगा तो यहाँ सामने फ़िल्टर दिखेगा। देखिए ये फ़िल्टर कितना चॉक है। तो चॉकिंग के कारण आवाज़ होता है और उसी के कारण कूलिंग भी नहीं आता है। तो दोनों फ़िल्टर को अपने हाथ से निकाल लेना है सही से, और निकालने के बाद उसको जो है सो साफ़ करना है। साफ़ करने के लिए आप पानी का यूज कर सकते हैं या सूखा भी झाड़ सकते हैं, तो आपका आवाज़ जो है सो ख़त्म हो जाएगा और कूलिंग भी सही हो जाएगा। तो देखिए, इस तरह से आपको जो है सो साफ़ निकाल के उसको साफ़ कर लेना है, और साफ़ करने के बाद फिर इसको लगाना है।